नमस्कार दोस्तों, मैं सर्वेश पांडे आप लोगों के बीच में आज फिर एक आरक्षण पर वीडियो लेकर के आया हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आरक्षण इस देश में एक बहुत ही गंभीर मुद्दा बना हुआ है, जो इस देश को अंदर ही अंदर से खोखला करता हुआ जा रहा है, जो इस देश के प्रतिभाओं और योग्यताओं का रोज कत्ल कर रहा है। लेकिन फिर भी हमारे देश के कुछ स्वार्थी नेता अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए इस बात पर कभी ध्यान नहीं देते हैं। पता नहीं कितनी गरीब सवर्ण माओं का कोख रोज सूना होता है सिर्फ इस आरक्षण की वजह से। पता नहीं कितने योग्य और प्रतिभाशाली बच्चे होते हुए भी उनको रिक्शा चलाने के लिए, लड्डू बेचने के लिए जाना पड़ता है पंजाब लुधियाना में। यह आरक्षण बहुत गंभीर मुद्दा है इस देश में, और जितना नुकसान सवर्णों का नहीं है उससे कहीं ज्यादा नुकसान इस आरक्षण से दलितों का है। क्योंकि आज एक गांव में अगर 50 दलित हैं, 5 दलित किसी तरह आगे बढ़ गए तो तब भी 40 दलित आज गांव में मजदूरी करते हैं, और गांव में मजदूरी करते हैं, गांव में किसी तरह जीवन यापन करते हैं, क्योंकि उनके जात के लोग जो उच्च पदों पर बैठे हैं वही वह जगह नहीं छोड़ रहे हैं, वही बार बार आरक्षण का लाभ ले रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं, उनको मौका ही नहीं दे रहे हैं। मित्रों, मेरा यह वीडियो आज के उन युवाओं को समर्पित है, उन देशभक्तों को समर्पित है जिनके हृदय में, जिनके रगों में, जिनके सांसों में भारत माता को विश्व मंच पर स्थापित करने की बात गूंजती है, जिनके अंदर एक सपना है कि भारत विश्व गुरु बने, जिनके अंदर एक सपना है कि चाइना और जापान का सामान हमारे देश में ना आए, बल्कि भारत देश का सामान चाइना और जापान में जाए। इसलिए यह वीडियो मैं उन युवाओं को समर्पित कर रहा हूं। मित्रों, जातीय आरक्षण बहुत गंभीर मुद्दा है। बहुत लोग कहते हैं इसको खत्म नहीं कर पाओगे, लेकिन एक बात मैं कह रहा हूं, हम चाणक्य के वंशज, हम पृथ्वीराज चौहान के वंशज, क्या ऐसा है संसार में जो कर नहीं सकते? क्योंकि आपको पता होगा पृथ्वीराज चौहान जी ने 16 बार मोहम्मद गजनवी को बंदी बनाया था। आपको पता होगा कि विश्व विजेता सिकंदर जिस नंद वंश से हार कर चला गया था, उस नंद वंश का नाश करने वाला एक चाणक्य गरीब ब्राह्मण था। मेरे प्यारे भाइयों, मैं आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपको हटना नहीं है, आपको रुकना नहीं है। इस महाआंदोलन को एक नया आकार, नया रूप देना है, और बस यही प्रतीक्षा है मेरी, यही चाह है मेरी, बस यही मांग है मेरी कि आप कितना बढ़ चढ़ करके इस महाआंदोलन में हिस्सा ले सकते हैं, कितना अपना योगदान दे सकते हैं। क्योंकि जब जब देश में गुलामी आई थी तो उसको भी आजाद करवाने के लिए जवानियों को कुर्बान करना पड़ा था। भगत सिंह ने अपनी जवानी कुर्बान कर दी, चंद्रशेखर आजाद ने अपनी जवानी कुर्बान कर दी, रानी लक्ष्मीबाई ने अपनी जवानी कुर्बान कर दी। ऐसे ही आप सभी युवाओं को अपने आप को दांव पर लगाकर इस देश के लिए, भारत माता के लिए, सौर समाज के लिए, देश के विकास के लिए, अपने भविष्य के लिए अपनी जवानी को भी दांव पर लगाना होगा। इस देश के लिए आपको आगे आना होगा। आपसे एक निवेदन है, आपको हार नहीं माननी है। उन भीम आर्मी वालों से डरना नहीं है जो मनुस्मृति को जलाते हैं। उन भीम आर्मी वालों को मेरी एक चेतावनी है, वो मनुस्मृति को इसलिए जलाते हैं क्योंकि वो कहते हैं मनुस्मृति हमें तमाम जातियों में बांटती है। लेकिन उन मनुस्मृति को जलाने वालों से मैं एक बात कहना चाहता हूं, एक बात पूछना चाहता हूं कि तुम संविधान कभी नहीं जला सकते। मनुस्मृति ने 4 जातियों में बांटी थी, संविधान ने हमें 700 जातियों में बांटा है। उसके खिलाफ कभी कोई कदम उठा सकते हो? नहीं उठा सकते हो। जिस दिन कदम उठाओगे उस दिन जेल के अंदर हो जाओगे। मनुस्मृति को जलाते हो तुम, ब्राह्मणवाद को आतंकवाद बताते हो तुम। क्या अभिप्राय है तुम्हारा? क्यों अस्पृश्यता का भाव पैदा कर रहे हो हमारे अंदर? क्यों नफरत पैदा कर रहे हो हमारे अंदर? हम ब्राह्मण के लड़के हैं, हम ठाकुर के लड़के हैं, हम बनिया के लड़के हैं, पठान के लड़के हैं। अगर भगवान की कृपा से हम जनरल कास्ट में पैदा हो गए तो उसमें हमारी क्या गलती है? हमने ईश्वर से कहा था मुझे जनरल में भेज दो। अगर आ गए आज जनरल कास्ट में तो फिर क्यों जात के आधार पर मुझे बांटा जा रहा है? मैं योग्य हूं, फिर भी मेरे योग्यता को दरकिनार किया जा रहा है, मुझे नजरअंदाज किया जा रहा है। आखिर में मेरा पाप क्या है? मैं उन चाटुकारिता करने वाले नेताओं से एक बात कहना चाहता हूं, इस देश में 30 करोड़ आबादी है सवर्णों की। 20,000 जाट आंदोलन में आए थे, हरियाणा सरकार के नाक में दम हो गई थी। जिस दिन 30 करोड़ में से 29 करोड़ अगर हमारे साथ नहीं आते हैं, मात्र 1 करोड़ सौड़ हमारे साथ आ गया,
पूरा सरकार क्या, पूरा भारत देश हिल जाएगा और आपको उसी दिन जातीय आरक्षण खत्म करना पड़ेगा। मेरे सौर भाइयों और बहनों, आपको डरना नहीं है, आपको हारना नहीं है, इस आंदोलन को आगे बढ़ाना है, चाहे अपने आप को कुर्बान क्यों ना करना पड़े, कुछ भी हो सर्वस्व न्यौछावर कर दो, लेकिन आने वाला भविष्य चौपट ना हो हमारा आपका। आने वाला हमारा आपका बच्चा आरक्षण की वजह से बेरोजगार ना घूमे। आने वाली पीढ़ी ये ना कहे कि हमारे पूर्वज कायर थे जो एक लड़ाई नहीं लड़ सके, कायरों की बात बैठे रहे। हमें कायर नहीं कहलाना है, हमें इस देश की कुरीतियों को खत्म करना है और सत्य की स्थापना करनी है। सत्य की स्थापना तभी होगी जब इस देश में आरक्षण खत्म होगा। इसलिए कह रहा हूं कि आरक्षण खत्म होने से सत्य की स्थापना होगी, क्योंकि जब योग्यता प्रतिभा अपने जगह पर बैठेंगे वहीं पर सत्य स्थापित हो जाएगा। मित्रों, डरना नहीं है आपको। जो लोग आपको डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, उन लोगों को एक बात बता दो कि संघर्ष नहीं अब रण होगा, परिणाम बड़ा भीषण होगा। पूरी धरती देखेगी, पूरा विश्व देखेगा कि इतना बड़ा घोर अन्याय एक विशेष जात के साथ किया जा रहा है, जो जाति हमेशा सर्वोच्च रही है और बुद्धिजीवी रही है, जिसने सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सोचा है, जिसने वसुधैव कुटुंबकम को जन्म दिया है, उसके साथ तुम गलत कर रहे हो। वह जात जिस दिन अपने आप पर उतर आएगी, तुम्हें जिंदा नहीं बैठने देगी, तुम्हें उखाड़ कर, तुम्हें तुम्हारे सिंहासन से उतार कर जमीन पर कटोरा पकड़ा देगी। मेरे मित्रों, मेरे भाइयों, रुकना नहीं है तुम्हें, क्योंकि ये अपना या हमारा या आपका अकेला दर्द होता तो होता, लेकिन ये हमारा आपका अकेला दर्द नहीं है। पता नहीं कितने सौड़ भाई बहन आज इस आरक्षण की वजह से फांसी लगा रहे हैं। पता नहीं कितने सौड़ भाई बहनों को आज आरक्षण न मिलने के कारण वो योग्य होते हुए भी दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। उन सब की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, उन सब के लिए हम आगे आ रहे हैं। तो आप सभी लोगों को आगे आना होगा। हमें अपने देश का, अपने भारत माता का, अपने समाज का कर्ज चुकाना होगा इस आरक्षण के खिलाफ लड़ाई लड़के। मैं इस वीडियो में ज्यादा नहीं बोलूंगा, बस इतना ही काफी है। आपको उठना है, लड़ाई लड़ना है, इस देश से कुरीति को खत्म करना है, अन्याय और अत्याचार पर विजय प्राप्त करनी है। यह मत भूलना कि तुम चाणक्य के वंशज नहीं हो, और यह भी मत भूलना कि तुम महाराणा प्रताप और पृथ्वीराज चौहान के वंशज नहीं हो। अपने आप को पहचानो, अपने गौरव को पहचानो और इन भीम आर्मी वालों को यहां से खत्म करो। देश में आरक्षण खत्म हो जाए, जातीयता का बोध ही खत्म हो जाए, फिर ना ही कोई विशेष जात और ना ही आरक्षण। जो योग्य हो, जो प्रतिभाशाली हो, वह आगे बढ़े और वह देश के विकास में अपना भागीदारी दे और अपना योगदान दे। बस और ज्यादा ना कहते हुए इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बाड़ी को यहीं पर विराम देना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले एक बात कहना चाहता हूं। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। भारत माता की जय। वंदे मातरम। जय श्री राम, जय जय श्री राम। हर हर महादेव।